लेकिन खांसी वाला भाई वीडियो बहुत तेज चल रहा है, देखिए। अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। पूरा खतिया बांध करता है। साला एकदम से दिमाग खराब करके रख दिए हो। जरा अब परेशान देखते हैं तुम्हारा हो खांसी गया। कैसे नहीं ठीक होता है। डॉक्टर साहब, अभी इस बार डॉक्टर तो को दिक्कत बुलाएगा। वाली कोनो बातें नहीं है। साले को खटिया में एकदम चिपका के रस्सी से बांधे हैं। बस आप किसी अच्छा। तरह से सुई लगा दीजिए डॉक्टर साहब। अबे तू टेंशन मत ले, आज भाई तो परेशान साले को परेशान सुई है। लगा कर ही रहूंगा, चाहे उसमें मेरी जान चली जाएगी। चलो भाई, देखो अपने क्या बांध रहा है। अरे ये क्या था बे, हमको क्या पता। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। भला तुम तो बोले थे बांध कर रखे हैं इसको। अरे तो हमको क्या पता था साला खटिया लेके उड़ने लगेगा। तुम इसको सुई लगाओ, तब तक हम कुछ जुगाड़ करते हैं। अरे बाप रे। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ। डॉक्टर परेशान हो गया।